दोस्तों यदि आपके पास भी इमरजेंसी अलर्ट वाली जो मैसेज है अगर मिला है तो इसको लेकर आप घबराए हुए हैं और आप इसका मतलब जानना चाहते हो तो हम आपको इसका मतलब समझाते हैं। देखिए ये जो मैसेज है दरअसल भारत सरकार के दूरसंचार विभाग सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के द्वारा भेजे जा रहे हैं। ये मैसेज अभी जो है टेस्टिंग मोड में लगभग बहुत सारे लोगों के मोबाइल पर भेजे जा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अब भविष्य में कभी भी देश में कोई आपदा आती है जैसे भूकंप हो गए, आंधी हो गए, इसके अलावा बाढ़ हो गए, तो इसकी जानकारी भारत सरकार आप तमाम लोगों तक इसी प्रकार इमरजेंसी अलर्ट के रूप में भेजेगी। यह अभी टेस्टिंग मोड में सरकार इसलिए चेक की है कि आपके मोबाइल पर जा रही है या नहीं जा रही है। आपके पास ये मैसेज आती है तो पैनिक नहीं होइए, घबराइए नहीं, डायरेक्ट इसको आप ओके कर इससे काट दें। इससे कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद।